हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे टोरेस सिरप की। इसमें डाइफेनामिडिन एचसीएल, टर्पीन हाइड्राइड, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट होता है। यूज की बात करें तो ये एक टफ सिरप है। इसे अलविदा खांसी के नाम से भी जाना जाता है। डोज की बात करें तो आप इसे 10-10 ml सुबह दिन रात 3 टाइम ले सकते हैं। हमारे द्वारा इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। जय हिंद। हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे टोरेस सिरप की। इसमें डाइफेनामिडिन एचसीएल, टर्पीन हाइड्राइड, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट होता है। यूज की बात करें तो ये एक टफ सिरप है। इसे अलविदा खांसी के नाम से भी जाना जाता है। डोज की बात करें तो आप इसे 10-10 ml सुबह दिन रात 3 टाइम ले सकते हैं। हमारे द्वारा इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। जय हिंद।